खानपुर में आज की एक और वीडियो है और इसमें हम बात करेंगे एक इंतहाई टॉपिक, जो आजकल सभी स्टूडेंट पूछ रहे हैं और वो टॉपिक है अभी आपके सामने में कर देता हूँ ये टॉपिक है आज का रिजल्ट कब आ रहा है मिड टर्म फॉल ट्वेंटी ट्वेंटी टू एग्जाम्स का तो इसके ऊपर बात करते हैं और कुछ चीजें मैं आपको बताता हूँ जिसको देख के आपको अंदाजा हो जाएगा कि रिजल्ट कब आने वाला है उससे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें वी खान पर सब्सक्राइब बटन को प्रेस करेंगे तो सब्सक्राइब हो जाएगा इस तरह की मज़ीद वीडियो आप तक पहुँचती रहेंगी और इंशाल्लाह एक अगली वीडियो में मैं आपके साथ एक इंतहाई अहम बात करूँगा इस चैनल के हवाले से तो देखिएगा इनशाला नेक्स्ट वीडियो में और अब आ जाएं आज के जो टॉपिक है हमारा कि फाइनल रिजल्ट कब आने वाला है और जो पिछली वीडियो मैंने बनाई थी वो थी ये आपको दिखाता हूँ ये वीडियो थी मेरी इस वीडियो में मैंने बताया था कि जो फाइनल एग्ज़ाम है ना वो कब होने वाले हैं तो फाइनल एग्जाम को देखकर उसकी डेट है और जो वीव्यू का नया पैटर्न है जो इस मैंने इस वीडियो में आपको बताया था उसको देख के तो सिंपली आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपका जो रिजल्ट है ना वो कब आने वाला है तो एक चीज आपने एल में इस दफा चेक की होगी कि जो आपकी क्विज़ है ना उसकी कोई भी डेट पंद्रह के बाद नहीं है जो भी क्विज़ हैं वो पंद्रह से पहले पहले फाइनल हो रहे हैं ठीक है ना ये देखें ये भी सात का है या जो भी आप देख लें कोई भी स्कूज असाइनमेंट जी कुछ भी ऐसा है वो सर के सारे आपके पंद्रह से पहले पहले के हैं तो इससे इस पंद्रह से पहले का मतलब है कि इसमें भी एक क्लू है आपके लिए और दूसरी चीज ये है कि आपके जो असाइनमेंट है ना आपने जमा कराई हुई इस सेमेस्टर की उसके भी आंसर अब फौरी तौर पर आने वाले हैं और बहुत सारी असाइनमेंट के आप आ रहे हैं जैसे आपके सामने ओपन कर रहा हूँ एक एल एम एस और हमेशा मैं आपके साथ एल एम एस ओपन करके ही बात करता हूँ ताकि आपके सामने सारी चीजें आ जाए तो बहुत जल्द जल्द जल जो है ना वो आपके रिजल्ट सारे के सारे आने वाले आ रहे हैं तो चूंकि जो नया पैटर्न यूनिवर्सिटी ने बनाया था आपको मैंने रात भी बताया था तो उसमें ये था कि वो मैं भी आपके सामने ओपन कर देता हूँ यहाँ पे क्लियरली बताया गया था रात भी इस बात पर डिस्कस हुई थी पिछली वीडियो में कि जो है ना मिड टर्म और फाइनल टर्म मिड में जो एक्टिविटीज हैं क्विज या assignment है या जो भी है ना वो ट्वेंटी परसेंट है और ट्वेंटी परसेंट का है, तो दोनों को मिला के आपका ना फोर्टी परसेंट बनता है जिसमें से आपको 40 में से आपको में तो लाजमी लेना है। यानि कि टोटल का फिफ्टी परसेंट जो ट्वेंटी परसेंट बनता है तो फिर आप फाइनल टर्म वो पेपर दे सकते हैं उसके लिए जरूरी ये है अब समझने की बात यह है कि आपकी जो असाइनमेंट है ना असाइनमेंट और क्विज और जीडीबी के नंबर डेट शीट आने से पहले पहले सभी के सभी फाइनल हो जाने हैं और दूसरा ये है कि उससे पहले आपका मिड भी आ जाना है डेट शीट आने से पहले और डेट शीट जो है ना वो कम अज कम भी पंद्रह जनवरी पंद्रह जनवरी नहीं पंद्रह फेब तक आपकी जो है ना वो लॉन्च हो जाएगी इसका मतलब है कि आपका जो रिजल्ट है वो भी बारह से पंद्रह फेब 2023 के दौरान आपका आ जाएगा मैं आपको डेट बता देता हूं फेब 2023 चल रहा है इस डेट से यानी जो अगला वीक है ना वो जैसे ही स्टार्ट होगा और उसके खत्म होने तक आपका जो है ना रिजल्ट आ जाएगा वो चाहे 12 को आ जाए तेरह को आ जाए या 18 तक आ जाए लेकिन पॉसिबिलिटी यह है कि वो इन तीनों या चार दिन के अंदर अंदर ही आ जाएगा ताकि सारी कैलकुलेशन हो जाए और आपको पता चल जाए कि आपके जो सब्जेक्ट हैं उसमें आपने 50 लिया या नहीं लिया तो इन सभी लेंगे हमारी दुआएं सबके साथ इस डेट को जहन में रखें पंद्रह फ़ेब ट्वेंटी उससे से पहले पहले इनशाला सारी की सारी कैलकुलेशन हो जानी है जिसमें आपके असाइनमेंट के नंबर जी के नंबर या जो भी हैं आपकी वो सारे के सारे नंबर आपके कैलकुलेट हो जाने हैं और फिर उसी की बेस के ऊपर ही आपने आ, फाइनल की तरफ जाना है ठीक है तो बहुत तेजी के साथ अपने नंबर आते जा रहे हैं आपके एल एम एस में उसको चेक कीजिएगा और अब ये तो क्लियर थोड़ा सा हो गया आपको कि डेट शीट कब से स्टार्ट होनी है डेट शीट इन डेट शीट का जो है इंटरफेस वो भी पंद्रह से सोलह तक आ जाएगा और उससे पहले पहले फाइनल भी आ जाएगा तो दुआ कीजिए और मेहनत कीजिए मेहनत पहले होती है और साथ में फिर दुआ होती है तो इन बहुत अच्छा रिज़ल्ट आने वाला है सभी का और सभी इनशाला अच्छे नंबरों के साथ फाइनल में जाएंगे और फाइनल में भी अच्छा परफॉर्म करेंगे तो इन जो नेक्स्ट वीडियो होगी ना वो मैं बनाऊंगा सिलेबस के ऊपर कि आपका जो फाइनल सिलेबस है ना वो कितना होगा तो इनशाला मेरी कोशिश होगी कि सभी जो सभी के सभी अलग अलग हैं प्रोग्राम जैसे कोई बी एड है या बी एस इंग्लिश है बी एस बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है इस तरह जोलॉजी है वो सभी के सभी अलग अलग मैं आपको वीडियो बना के शेयर करूँगा आपके साथ ताकि आपको उससे फायदा हो जाए तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में तक तब तक अपने इस चैनल का ख्याल रखिएगा और चैनल आपके सामने है सिंपली अगर आप ये वर्ड आप लिखेंगे ऐट द रेट वी यू खानपुर और इसको सर्च करेंगे तो आपके सामने हमारा चैनल आ जाएगा इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जो होगी सिलेबस के मतलब तब तो तक के लिए अल्लाह हाफिज़